फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ वीडियो पर लाइक नहीं आ रहे हैं। हो सकता है वीडियो आपको अच्छा ना लगे, बट आशा करता हूँ कि ये इस वीडियो में कम समय में अच्छी से अच्छी जानकारी आपको देने की कोशिश करता हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। 84789 आप रुक जाओ ना, चुप हो जाओ। हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं चेस्ट एग्जामिनेशन के बारे में। और अगर कोई पेशेंट ऐसा आता है जिसको जुकाम, खांसी, कफ कोल्ड, कॉमन कफ कोल्ड होता है, तो उसके चेस्ट के द्वारा स्टेथोस्कोप से हम किस तरह से पेशेंट के साउंड्स सुनेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टेथोस्कोप के बारे में। ये नॉर्मल स्टेथोस्कोप है मेरे पास, और चेस्ट पीस स्टेथोस्कोप का ये बैक है। ये यहाँ से कनेक्ट है, कनेक्टिव ट्यूब, प्लास्टिक रबर और ये आपके ईयर के लिए 2 ईयर नोब्स हैं, ठीक है। ईयर बड्स लगे हुए हैं और इनको हम इस तरह से अपने ईयर्स में लगाएंगे, ओके। ये हिस्सा जो होता है वो पेशेंट की साइड में जाना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। किस तरह से आपको कौन सी डिसीज़ में किस तरह की साउंड्स आपको सुनाई देगी पेशेंट के अंदर, लंग्स के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको स्टेथोस्कोप रखना कहाँ पर है, किस जगह पर आप साउंड्स अच्छे तरीके से सुन सकते हैं अगर पेशेंट कोई लंग्स डिसीज़ से अफेक्टेड होता है। तो देखिए, सबसे पहले अगर राइट लंग्स हमें सुनना है तो ये एरिया, लोअर एरिया 5th 6th 7 जो रिब्स होती हैं, इंटरकोस्टल स्पेसेस होते हैं, यहाँ पर आप अगर स्टेथोस्कोप को प्लेस करते हैं तो ये जो लोअर लोब्स होता है लंग्स का, राइट लंग्स के अंदर 3 लोब्स होते हैं, अपर लोब, मिडिल लोब एंड लोअर लोब। तो अपर लोब आपका, ये जो आपका निपल है, पेशेंट का निपल होता है, इसके ऊपर होता है लोअर लोब। ये जो निपल होता है ये आपका मिडिल लोब के अंदर आता है, और ये जो लोअर लोब होता है वो आपका 4th 6th 7, ठीक है। ये यहाँ तक आपका लोअर लोब आता है। हमें मान लीजिए लोअर लोब सुनना है तो मैं यहाँ पर प्लेस करूँगा 7, 6 एंड 5, ठीक है। इंटरकोस्टल स्पेसेस के बीच या इंटरकोस्टल रिब्स के बीच में सुनूंगा तो यहाँ पर मुझे साउंड्स आएंगे, ओके। अब मैं अगर लेटरल साइड से मुझे सुनना है तो मैं यहाँ से अपर लोब या मिडिल लोब को मैं यहाँ से सुन सकता हूँ, ओके, निपल के बराबर, ओके। और अगर राइट ही अगर मुझे अपर लोब सुनना है तो क्लेविकल के थोड़ा सा नीचे या क्लेविकल के थोड़ा सा नीचे की साइड में हम अगर इसको प्लेस करते हैं तो अपर लोब हमें अच्छे तरीके से, फाइन तरीके से जो इसके साउंड्स होंगे वो सुनाई देंगे, ओके। अब हम बात करते हैं लेफ़्ट लंग की। देखिए, लेफ़्ट लंग यहाँ पर आप इसलिए नहीं सुन सकते क्योंकि आपको यहाँ कन्फ्यूजन होगा कि यहाँ पर हर्ट होता है, यहाँ पर हर्ट होता है, ये हर्ट है आपका, ये 5th 6th, ओके, 4th 5th 6th जो रिब्स होती हैं आपकी, यहाँ पर आपका हर्ट होता है, ये निप्पल। और यहाँ पर आपको एओर्टिक और माइट्रल और पल्मोनरी ये एरियाज़ भी होते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको वो भी बताने वाला हूँ कि हर्ट की जब एग्जामिनेशन करते हैं तो पर्टिकुलर आपको क्या क्या वहाँ देखना है। बात करते हैं लंग्स, लेफ़्ट लंग के बारे में। तो लेफ़्ट लंग आपको यहाँ से सुनना रहता है, लोअर लोब, ओके। यहाँ भी आप रख सकते हैं, इधर लेफ़्ट साइड्स में आप मिडिल लोब के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। मिडिल लोब्स की जो साउंड्स होते हैं उनको सुन सकते हैं। और अपर साउंड्स, एक्जेला मोस्टली नहीं देखते पेशेंट को, क्योंकि यहाँ से क्लियरली, बेटा उधर करवट लो और सही से लो। तो अब मुझे मान लीजिए मुझे बैकग्राउंड पीछे से अगर चेक करना है तो ये देखिए, ये स्कैपुला पेशेंट का जो पीछे की हड्डी होती है, स्कैपुला की लाइन है, मिड लाइन, ठीक है। तो मीडियली जो स्कैपुला है उसके मीडियली यहाँ से मैं लंग्स की, लेफ़्ट लंग्स की साउंड सुन सकता हूँ, यहाँ से सुन सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ से मुझे जो ट्रैकिया की साउंड्स है, ये जो ट्रैकिया की अगर मुझे साउंड सुननी है तो मैं यहाँ से इस तरह से ट्रैकिया की साउंड सुनूंगा, क्योंकि ट्रैकिया बिल्कुल सेंटर में आता है, ओके।
राइट लंग्स अगर मुझे सुनना है बैक से तो मैं स्कैपुला के मीडियली बॉर्डर पे जाऊंगा और स्कैपुला के लोअर बॉर्डर पे जाऊंगा। स्कैपुला बॉर्डर यानी कि नीचे वाला हिस्सा, और यहाँ से लोअर लुप्स के बारे में मैं जानकारी ले सकता हूँ। तो ये सीधे हो जाओ बेटा। तो हमने इस वीडियो में जाना कि किस तरह से पेशेंट के लंग्स एग्जामिनेशन स्टेथोस्कोप्स के द्वारा हम कर सकते हैं। अब मान लीजिए किसी पेशेंट को इंटरकोस्टल इनड्रॉइंग होती है, यानी कि इंटरकोस्टल रिट्रैक्शन। तो जैसे निमोनिया के पेशेंट्स होते हैं ना, तो उनको जो इंटरकोस्टल स्पेस के पास में जो बीच में मसल्स होती हैं ना, ये मसल्स अप होती हैं, पुल होती हैं और डाउन इनड्रो होती हैं। ठीक है, तो कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको अदर अस्थमा के पेशेंट्स होते हैं, उनमें भी इनड्रॉइंग देखने को मिलती है। अगर किसी पेशेंट को अस्थमा है तो अस्थमा के पेशेंट को वीजिंग साउंड्स सुनने को मिलता है। निमोनिया का पेशेंट होता है, निमोनिया के पेशेंट्स को क्रैकल्स साउंड्स सुनने को मिलते हैं। क्रैकल्स यानी कि आप यूट्यूब पर सो मैनी टाइप्स ऑफ वीडियोस अपलोडेड हैं क्रैकल्स के बारे में, क्रैकल साउंड्स और वीजिंग साउंड्स और सो मैनी टाइप्स ऑफ लंग्स साउंड्स के बारे में काफ़ी सारी वीडियोस अपलोडेड हैं, तो वहाँ से आप जाके सुन सकते हैं। और आज हमने जाना लंग साउंड्स के बारे में, और नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे इंटरकोस्टल इनड्रॉइंग यानी कि इंटरकोस्टल रिट्रैक्शन। यहाँ पर आपको पेशेंट का जो क्लेविकल है यहाँ तक आपका लंग्स आता है पेशेंट, ठीक है। नॉर्मली जो लंग्स की एनाटॉमी होती है वो यहाँ तक आपका लंग्स आता है। हल्का सा जो अरे यार क्या बोलते हैं, ये जो क्लेविकल आपका होता है, क्लेविकल के थोड़ा सा ऊपर आपका ये निकलता है। ये फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।